हेलो एंड वेलकम बैक। मैं आपका दोस्त चांद और आप देख रहे हैं टेक्निकल फार्मर। आज हमने ये शॉर्ट वीडियो बनाई हुई है बर्बरी गॉट फार्म राहत खान के यहाँ। ये वीडियो आप देख लें। यहाँ पर ब्लैक बंगाल और बर्बरी की नस्लें, बहुत ही शानदार नस्लें इन्होंने शुरू की हुई है अभी। तो इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे द टेक्निकल फार्मर पर विजिट करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं।